नमस्कार दोस्तों, मेडिसिन रिव्यूज़ में आपका स्वागत है। पेश करो ब्रोमेक्स प्लस सिरप का रिव्यू। ब्रोमेक्स प्लस सिरप मशहूर दवाओं में से एक है। ये बहुत मशहूर खांसी के इलाज की दवा है। दोस्तों, ये बलगम वाली खांसी की स्पेशल दवा है। ये बेस्ट कफ एक्सपेक्टोरेंट है जो रिलायंस हेल्थ केयर प्राइवेट लिमिटेड का बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट है। इसका रिजल्ट एक्सीलेंट है। 100 ml की बोतल में आता है। आकर्षक लुक है। ये शेड्यूल एच ड्रग है। इसे विदाउट प्रिस्क्रिप्शन ना खरीदें। अवॉइड सेल्फ मेडिकेशन। ये बहुत ही सस्ता है, नौसेन नहीं, बिटर नहीं, टेस्ट और फ्लेवर दोनों एक्सीलेंट है। इसी कारण बच्चे और बड़े इसे लेने में पसंद करते हैं। दोस्तों, इसकी कॉस्ट है सिर्फ 52 रुपीज़। मेरे पास ये फिजिशियन सैंपल है, मगर इसकी कॉस्ट है जो बहुत ही सस्ती। दोस्तों, देखते हैं इसका कंपोजिशन जानने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कीजिए और बेल आइकन को दबाएं, जिससे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको प्रीमियम मिल सके। इसमें टर्बुटालिन, ब्रोमेक्जिन, गुआफेंसिन और मेंथॉल। टर्बुटालिन ब्रोंकोडायलेटर है, ब्रोमेक्जिन एक्सपेक्टोरेंट है, म्यूकोलाइटिक है, सिक्रेटोलाइटिक है, विस्किड और एक्सेस कफ को बाहर निकालता है, म्यूकोस क्लियर करता है। गुआफेंसिन बेस्ट एक्सपेक्टोरेंट है। मेंथॉल कूलिंग इफेक्ट के लिए जाना जाता है। ये प्रोडक्ट कफ, बलगम वाली खांसी, अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक का कफ, स्मोकिंग की वजह से आने वाला कफ के इलाज की बेहतरीन दवा है। मात्रा है वयस्क पेशेंट में 10 ml दिन में से 3 बार और बच्चों में 5 ml दिन में से 3 बार डॉक्टर की सलाह से। दोस्तों, ये सेफ है, इफेक्टिव है, इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है अगर डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब किया है तो। दोस्तों, कफ की वजह से आने वाली चेस्ट कंजेशन को ये दूर करता है। बच्चे और बड़े की पसंद है। बलगम जल्दी से बाहर निकालने में कारगर है। बलगम की वजह से होने वाली सिर दर्द मतली दूर करता है। इसीलिए इस सिरप को अपनाएं। अगर आपको वीडियो पसंद है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद।